लैपटॉप या कंप्यूटर का स्पीकर जो होता है वो ख़राब हो जाता है, अक्सर वॉल्यूम लो हो जाता है या बिल्कुल बंद हो जाता है। आप बिल्कुल ईज़िली मेरी वीडियो देख के रिपेयर कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह की वीडियो आप तक पहुँचती रहे। स्पीकर को ओपन करने के लिए इस तरह आपने पहले कवर उतारना है, उसके नीचे पेच लगे होंगे, 4 पेच होंगे। आपने पेचकस की मदद से इसे ओपन कर देना है। मैं आपको बिल्कुल फ्री में जुगाड़ लगा के आपको ये स्पीकर चालू करके दिखाऊंगा। कोई ख़र्चा नहीं आपका आएगा। अगर आप ख़र्चा करना चाह रहे होंगे तो वो ऑप्शन मैं आपको दिखा दूंगा, उसे आप तब्दील कर दें 40 से 50 रुपए में, तो स्पीकर आपका उसी हालत में न्यू हो जाएगा। अगर यही काम आप बाहर से करवाएंगे तो 400 से 500 रुपया लग जाएगा, फिर इसकी रिपेयरिंग होगी। ये सिंपल सी किट होती है। इसके ऊपर ये वाला वॉल्यूम होता है, ये अक्सर ख़राब हो जाता है। इस जगह से आप वॉल्यूम को हाई और लो करते हैं। आप इसे डायरेक्ट कर सकते हैं टेस्टर की मदद से। इसकी बैक साइड पे वॉल्यूम के 5 से 6 पिन होती हैं, उसे आपने आपस में जॉइंट करना है। जब आप स्पार्किंग करवाएंगे तो जिस जगह पे स्पीकर ऑन होगा तो आपको आवाज़ आएगी, अगर स्पीकर ख़राब होंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। ये देखें इस तरह इसे मैंने कंप्यूटर के साथ अटैच किया हुआ है। और जो पिन आप शार्टेज कर रहे हैं, आपस में जॉइंट कर रहे हैं, उस जगह पे आपने उन 2 पिनों को सोल्डिंग कर देना है। तो एक स्पीकर आपका चालू हो जाएगा। दोनों स्पीकर नहीं आपके चालू होंगे, एक होगा। वो सोल्डिंग 2 पिन करने के बाद फिर आपने एक दोबारा उसी तरह ही बाकी जो पिन बची हुई हैं उसे भी शार्टेज करना है। मैं पहले ये सोल्डिंग करके आपको दिखा देता हूँ। अब ये वाला स्पीकर चालू हो गया है, ये वाला स्पीकर चालू नहीं होगा। और डायरेक्ट करने के बाद आपका जो वॉल्यूम है स्पीकर का वो कम और हाई नहीं होगा, डायरेक्ट हो जाएगा। उसके साथ जो 3 नंबर वाली पिन है वो भी हम शार्टेज कर देंगे। 3 पिन को हम आपस में जॉइंट कर देंगे सोल्डिंग की मदद से, और दोनों स्पीकर जो हैं वो चालू हो जाएंगे उसी हालत में। फ़र्क सिर्फ इसमें यही होगा कि आप वॉल्यूम को कम ज़्यादा नहीं कर सकेंगे और फ्री में आप जुगाड़ लगा सकेंगे। अगर आप चाहते हैं कि वॉल्यूम कम और ज़्यादा हो तो फिर ये वॉल्यूम आप तब्दील कर दें। पिन की जो वॉल्यूम की बैक साइड पे पिन होती हैं, 5 से 6 पिन होती हैं, वो सोल्डिंग की मदद से उतर जाती हैं और 40 से 50 रुपए में ईज़िली मार्केट से आपको मिल जाएगा। ये देखें दोनों वॉल्यूम हमने चालू कर लिए हुए हैं। और जिस तरह आपने स्पीकर को ओपन किया था उसी तरह ही आपने इसे फिक्स कर देना है। फिक्स करके मैं इसे ऑन करके आपको दिखाता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप मुझसे इलेक्ट्रॉनिक, प्लम्बर वर्क और इलेक्ट्रिशियन होम वर्क का काम सीख सकें। डिटेल के साथ मैं आपको वीडियो देता हूँ ताकि आप फ्रॉड से बच सकें। अब मिलते हैं नेक्स्ट कोई और टॉपिक में। इसे मैं ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।